कहते हैं ना कि इस धरती पे इंसान वही है जो किसी दूसरे इंसान या किसी जीव के दर्द को समझ सके, वो उसकी भावनाओं को समझ सके। लेकिन अगर एक इंसान किसी जीव के दर्द को न समझ के उसे जिंदा ही खाना शुरू कर दे तो शायद आप खुद भी यकीन नहीं करेंगे। जी हाँ, मैं बात करने वाला हूँ चीन के बारे में, जहाँ पे वहाँ जानवरों को या कुछ ऐसे जीव जिन्हें आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो जिंदा खा जाते हैं। जी हाँ, जिंदा खा जाते हैं। वो पूरा का पूरा जिंदा जीव होता है जिसे वो बड़े चाव से खाना पसंद करते हैं, जिन्हें जानकर शायद आप आज जानेंगे तो आप भी कहेंगे सच में इनमें 1% भी इंसानियत नहीं रही है। ये कैसे इंसान है? खाली नाम के लिए इंसान है, बल्कि ये इंसान है ही नहीं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज आपको इस चाइना के कुछ अजीबोगरीब खाने जो जिंदा जीवों को खाते हैं उन्हीं के बारे में बताते हैं। इनके जो 5 ऐसे भोजन जिसमें वो जीवों को जिंदा खा जाते हैं उन्हीं के बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें से दूसरा और चौथा आप सुनकर शायद खुद हैरान हो जाएंगे। आपका इंसानियत से भरोसा उठ जाएगा कि कैसे कैसे लोग हैं इस धरती पे। जिसमें से बात करते हैं सबसे पहले जीव को जिसे वो बड़े चाव से खाना पसंद करते हैं और जो कि चूहे के जो नवजात बच्चे होते हैं चीन में सबसे ज्यादा बिकने वाले डिश में से एक है। इसमें कस्टमर को एक चॉपस्टिक और एक स्पाइसी सॉस के साथ सर्व कर दिया जाता है और इस डिश को 3 स्क्विंस बेबीज कहा जाता है। और इसे खाने का तरीका भी ऐसी है, पहली बार इसे चॉपस्टिक से एक ही झटके में खा लिया जाता है और इसके बाद इसे सॉस के साथ खाया जाता है। ये डिश भी अब चाइना में बैन हो चुकी है, लेकिन कहीं कहीं पर इसे देखा भी जा सकता है। लेकिन लोग कैसे खा जाते हैं एक छोटे से चूहे के बच्चे को? सच में इंसान तो है ही नहीं है। दूसरा, इस धरती पे एक सबसे अच्छा जीव और एक नटखट जीव जिसे हम बंदर मानते हैं, लोग चाइना के अंदर उस बंदर के जो सिर होता है उसको खा जाते हैं। जी हाँ, जिंदा बंदर के ब्रेन को खा जाते हैं और सबसे महंगी डिश मानते हैं। और यहाँ तक कि इसके टेस्ट को सिर्फ वही लोग ले पाते हैं जो बहुत ज्यादा रईस है, यानी जिनके पास पैसा बहुत है और वही अपनी शानो शौकत दिखाने के लिए ऐसी जो डिश होती है उन्हें ऑर्डर करते हैं। लेकिन वो ये नहीं सोचते अपनी शानो शौकत के लिए किसी जीव को मारना किस हद तक सही है। बिल्कुल गलत है ये। तो आप बताइए, क्या सच में ऐसा होना चाहिए? लोग सिर्फ अपनी शानो शौकत के लिए ऐसा करें? आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तीसरी डिश जिसे चाइना में बहुत ही पसंद किया जाता है, लेकिन आप इसे जानकर हैरान हो जाएंगे, लोग वहाँ सांप को भी जिंदा खाते हैं। जी हाँ, और इसमें बनाने वाला जो शेफ होता है वो भी इतना जल्दी से बनाता है और इतना जल्दी उसे तैयार करते हैं ताकि उसे जिंदा खाया जा सके। शेफ क्या करता है, इसके सिर को अलग कर सांप की स्किन और उसकी आंतों को निकाल देता है और उसके बाद उस सांप को ताज़ा ताज़ा परोस दिया जाता है उन कस्टमर्स को। सच में एक जीव को नहीं छोड़ते हैं। मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, लेकिन मैं बना कैसे रहा हूँ मैं खुद हैरान हो रहा हूँ कि लोग क्या क्या खा जाते हैं। चौथा और सबसे भयानक, जिसमें चीन में जिंदा और फ्रेश गधे को खाया जाता है। जी हाँ, और जिसे कहा जाता है हो जियाओ लू डिश। क्या क्या नाम रख देते हैं वो तो खुद आप जानकर हैरान हो रहे होंगे। इसमें गधे को सबसे पहले हाथ पैर को बांध कर जिंदा इसके बॉडी के जो पार्ट्स होते हैं उन्हें अलग कर दिया जाता है और उसके बाद तुरंत इसका जो मीट है वो कस्टमर को परोस दिया जाता है। हालांकि चीन में ऐसी चीजें भी बैन कर दी गई हैं, लेकिन लोग कैसे खा लेते हैं मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है सच में। पांचवा, जिसके अंदर वो मेंढक को जिंदा ही खा जाते हैं। जी हाँ, मेंढक को वो जिंदा खा जाते हैं। आप खुद हैरान हो रहे होंगे वो क्या करते हैं, उसके पाँव को पैरों को अलग कर देते हैं क्योंकि वो इधर उधर भाग ना सके और उसके बाद उसे थाली के अंदर सीधा परोस दिया जाता है और लोग उसे बड़े चाव से खाना पसंद करते हैं और वो जिंदा रहता है उस थाली के अंदर तब तक के लिए। सच में कैसे कैसे लोग, कैसा कैसा उनका खाना, मुझे तो विश्वास नहीं होता। लेकिन आपको ये वीडियो देखकर कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइएगा। सच में ये सही है क्या किसी जीव को खाना, इतना तकलीफ देना उसे? बाकी आपका जो भी विचार हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं मिलूंगा अगली एक नई वीडियो के साथ। टिल देन